हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक नया वीडियो JOIT 817 की टाइपिंग से रिलेटेड। ठीक है, तो जो बच्चे जिनका टाइपिंग जो है पहले रह गया था, जिनका अभी टाइपिंग होना है, ये वीडियो उनके लिए है। और जो भी बच्चे हैं जिनका JOIT 903 का टाइपिंग होना है, या फिर जिनका JOIT 939 का टाइपिंग होना है, या किसी भी एग्ज़ाम का टाइपिंग होना है, उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखें। जो फ्रेश डेट्स है इसकी वो सभी को मिल गई हैं, सभी को आ गई हैं। सभी के एडमिट कार्ड भी आ गए होंगे। अगर सभी के अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आए होंगे तो जिनकी फ़र्स्ट वीक में टाइपिंग आई थिंक उनकी एडमिट कार्ड अभी तक अपलोड हो चुके होंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे आयोग की। और जब आपकी टाइपिंग होती है उसके 4-5 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड आप कर सकते हो HPSSC की ऑफिशियल वेबसाइट से। ठीक है, जो आपका एडमिट कार्ड होता है उसमें आपको क्या दिया होता है, टाइम भी दिया होता है कि कितने टाइम पे आपने वहाँ पे रिपोर्ट करना है। ठीक है, और आई थिंक एग्जैक्टली मुझे अभी थोड़ा याद नहीं है, लेकिन दिन के वहाँ पे कम से कम 4 बैच चलते हैं। ठीक है, एक चलता है मॉर्निंग में, दूसरा चलता है आई थिंक एक चलता है 9 बजे, सेकंड चलता है आपका 11:30 के आसपास, और एक चलता है हमारा 1:30 बजे के आसपास, और फिर लास्ट चलता है शायद हमारा 2 या 4 बजे के आसपास। ठीक है, क्योंकि मेरी टाइपिंग हुए काफ़ी टाइम हो गया, तो एग्जैक्टली आई डोंट रिमेम्बर। ठीक है, लेकिन ऐसे है कि मतलब दिन के वहाँ पे मिनिमम 4 बैच तो चलेंगे ही चलेंगे। ठीक है, और जो भी आपके एडमिट कार्ड पे टाइम दिया होगा कि इतने टाइम पे आपने वहाँ पे रिपोर्ट करना है, तो उतने टाइम पे ही आपको वहाँ पे पहुँचना होता है। और आपको जो आपका वहाँ पे रिपोर्टिंग टाइम होता है उस टाइम पे आपकी एंट्री वो हॉल के अंदर कर देते हैं। ठीक है, फिर एक बड़ा सा हॉल वहाँ पे होगा जहाँ पे आपको बिठाया जाएगा। ठीक है, वहाँ पे आपका जो भी एडमिट कार्ड होगा वो आपको 1 बाय 1 वहाँ से आपको बुला के आगे जो आपका एडमिट कार्ड होता है उसको वो वहाँ पे एंटर कर देते हैं। ठीक है, शायद रोल नंबर ले लेते, हाँ रोल नंबर वो ले लेते हैं। आफ्टर दैट जो उनकी HPSSC की लैब है, कंप्यूटर लैब, वहाँ पे भेज देते हैं वो बच्चे, जितने भी बच्चे उस स्लॉट्स में होते हैं 30-40 इतने बच्चे जितने भी होते हैं स्लॉट में उतने भेज देते हैं। ठीक है, फिर वहाँ पे आपके सिस्टम्स लगे होते हैं, सभी को पता ही है। ठीक है, और वहाँ पे जो कीबोर्ड होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं, लेकिन क्या कर सकते हैं कि जैसे बच्चों ने अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस करी है, जिस भी कीबोर्ड में उन्होंने घर में प्रैक्टिस करी है वो अपना कीबोर्ड ले जा सकते हैं। मैं अपना कीबोर्ड लेके गई थी। ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं, अपना कीबोर्ड जैसे ही आप हॉल में जाते हैं वहाँ पे आप अपना जो USB कीबोर्ड है उसको आप वहाँ पे इजीली इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, और जो आपका पेपर है, कैसे आपने प्रैक्टिस करी है, अगर आपने टेबल के सामने रख के उसको प्रैक्टिस करी है तो आप उसको वैसे ही करें, थोड़ा उसको पेन से मार्कअप कर लें अच्छे से। या फिर अगर आपने टेबल स्टैंड पे, एक होता है वहाँ पे कार्डबोर्ड के जैसा स्टैंड होता है, अगर आपने उस पर रख के प्रैक्टिस करी है तो आप वैसे भी कर सकते हैं। ठीक है, और 10 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है टाइप करने के लिए। 1-2 मिनट आपको पहले जो भी पेपर दिया होता है उसको पढ़ने के लिए भी दिए जाते हैं। ठीक है, फिर जो भी आप टाइप करते हो उसकी एक कॉपी आपको लास्ट में वो वहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी नर्वस हुए, थोड़ा सा भी आप घबराए, अगर आप खुद को वहाँ पे मेंटेन नहीं कर पाए अच्छे से, तो जो आपकी टाइपिंग है वो सारी ख़राब हो सकती है। ठीक है, आपकी 1500 स्ट्रोक्स भी नहीं आएंगे। ठीक है, मतलब नर्वस तो वहाँ जाके मतलब होना ही होना है हर बच्चे ने, लेकिन वो आप पे डिपेंड है कि फिर आपने खुद को कैसे वहाँ पे मेंटेन करना है। ठीक है, तो नर्वस नहीं होना है ज़्यादा। धीरे धीरे आपने उस चीज़ को हड़बड़ाहट नहीं करनी है, धीरे धीरे आपने टाइपिंग करना स्टार्ट करना है अपने नॉर्मल स्पीड में। ठीक है, क्योंकि आप ज़्यादा हड़बड़ाहट करोगे जल्दी जल्दी कि मुझे ज़्यादा स्ट्रोक्स करने हैं, ये करना है वो करना है, तो बहुत सी चीज़ें वहाँ पे आपकी लैप्स हो जाएंगी। ठीक है, तो इसलिए आपने आराम से स्लो मोशन से टाइप करना स्टार्ट करना है, आराम से आपके 1500 स्ट्रोक्स हो जाएंगे। ठीक है, 10 मिनट्स बहुत होते हैं 1500 स्ट्रोक्स करने के लिए, और एक्यूरेसी के साथ आपने टाइपिंग करनी है, मिस्टेक्स नहीं करनी है। ठीक है, ऐसे मान लो आप 1800 स्ट्रोक्स करके आ गए और 1500 में से या और आपने 400-500 स्ट्रोक्स आपने उसमें गलत एरर टाइप कर दिए तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, इसलिए आपने वो चीज़ें नहीं करनी है, आराम से टाइप करना है, कोई बड़ी बात नहीं है, सबकी टाइपिंग क्लियर हो जाएगी इजीली। ठीक है,
सभी को पता है कि 1500 स्ट्रोक्स चाहिए, 30 वर्ड्स पर मिनट स्पीड चाहिए, ठीक है। तो 30 से अब जितने भी आए दैट डजेंट मैटर, बस 30 से नीचे नहीं आनी चाहिए, ठीक है। 30 आपको लानी ही लानी है, और ध्यान कोशिश करें कि लाइन भी स्किप ना हो, ठीक है। और जो भी आपकी चीज़ें वहाँ पे मंगवाई होती हैं, एडमिट कार्ड वगैरह, वो सारी चीज़ें प्रॉपर्ली पहले से ही आप अपने साथ लेके जाएं। और आजकल तो वेदर ख़राब है और कोरोना भी है, तो एक दिन पहले भी आप जा सकते हैं। अगर नियर बाई हैं आप तो सेम डे भी जा सकते हो, बट अगर दूर दराज के क्षेत्रों से आते हैं तो आपको एक दिन पहले ही जाना पड़ेगा। और अभी जिनकी टाइपिंग लास्ट में की, जैसे मैं फ़ैब की, उनके पास अभी बहुत टाइम है, तो टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहे। और जो बच्चे नए हैं वो अगर ये सोचते हैं कि वो एग्ज़ाम के बाद टाइपिंग प्रैक्टिस करेंगे फिर टाइपिंग उनकी क्लियर हो जाएगी, तो ऐसा बहुत ही रेयर चांस होता है। टाइपिंग प्रैक्टिस करने के लिए मिनिमम आपको अपनी स्पीड मेंटेन करने के लिए कम से कम आपको 6 to 7 मंथ तो डिवोट करने ही पड़ेंगे। जो बच्चे नए हैं वो लाइक जैसे जो 903 के एस्पिरेंट्स हैं वो तो अभी टाइप कर रहे होंगे, लेकिन जो 939 के एस्पिरेंट्स हैं उनको भी मैं एक सजेशन देना चाहूँगी कि वो भी अभी से टाइपिंग करना स्टार्ट करें। ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट 1 आवर्स तो वो अपनी टाइपिंग के लिए निकाल ही सकते हैं, ठीक है। तभी जाके आपकी स्पीड बनेगी, नहीं तो टाइपिंग से बहुत अच्छे अच्छे बच्चे बाहर हो जाते हैं, इवन मेरिटोरियस बच्चे भी बाहर हो जाते हैं, ठीक है। और सो मेरा मोटो यही था वीडियो बनाने का कि जिनकी भी टाइपिंग है वो अच्छे से दें, शांत रहकर अपनी टाइपिंग दें और ज़्यादा हड़बड़ाहट में ना रहें, ठीक है। और जो भी चैनल पे नए हैं वो वीडियो को देख रहे हैं, उनको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और एक इसमें साउंड होता है, ठीक है, जिस टाइप का वहाँ पे माहौल होता है, थोड़ा सा आपको उससे मतलब अवेयर हो जाते हो आप उस चीज़ से। और नहीं तो क्या होता है कि जैसे डायरेक्टली चले जाते हैं तो कई बच्चे बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने भी प्रैक्टिस किया था उस साउंड को लगा के, तो आप लोग भी कर सकते हैं। मैं उसको भी इस वीडियो में ऐड कर दूँगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप लर्निंग।